कड़ी मेहनत और लंबे समय के बाद रानो चिड़िया ने अपने लिए मजबूत लकड़ी का घर बना लिया था। हम अपने पुराने घर में भी तो रह सकते हैं ना माँ? बेटी, अगर हम नया और मजबूत घर नहीं बनाएंगे तो तेज तूफान और बारिश में कहाँ जाएंगे? इसलिए हम पक्षियों को हर साल अपने नए घर बनाने होते हैं। सुनो गुड़िया बेटा, मुझे थोड़ी सी लकड़ियाँ और लेकर आनी है, इसलिए मैं जंगल जा रही हूँ। ये कहकर रानो चिड़िया लकड़ी लेने चली जाती है। वो लकड़ी ढूंढ ही रही थी कि तभी उसकी नजर एक सुंदर सी तितली पर जाती है, जो कि शिकारी के जाल में फंसी हुई थी। मुझे इस तितली की मदद करनी चाहिए। रानो चिड़िया अपनी चोंच से जाल को काट देती है और तितली को बाहर निकाल देती है। फिर रानो चिड़िया अपनी लकड़ी लेकर अपने घर चली जाती है। गोरी, इस बार तो मैं खुद अपना नया घर बनाऊंगा। क्या कहा कालू? इस बार घर तुम बनाओगी? कुछ पता भी है कि घर कैसे बनता है? मैंने तो तुम्हें हमेशा घूमते फिरते देखा है, कभी काम करते हुए नहीं देखा। अरे देख लेना, तुमसे तो अच्छा ही बनेगा मेरा घर। कम से कम मेरा बनाया हुआ घर कुछ बारिशों को झेल पाएगा, लेकिन तुम्हारे बनाए हुए घर तो कभी कामयाब ही नहीं होते। ये सुनकर गोरी कौवी हंसने लगती है। बस गोरी बस, अब इतना हंसने की जरूरत नहीं है। मैं लकड़ी लेने जंगल जा रहा हूँ और तुम भोजन खोजने के लिए जाओ। फिर गोरी भोजन लेने चली जाती है और कालू कौवा भी लकड़ी लेने के लिए निकल जाता है। रास्ते में उसे रानो चिड़िया अपना घर बनाती हुई दिखाई देती है। वो वहीं रुक जाता है। रानो, तुम्हारा घर तो पूरा बन गया है, फिर ये फालतू की लकड़ी क्यों लगा रही हो? कालू भाई, इन लकड़ियों से घर की छत और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगी, फिर बारिश की एक बूंद भी घर में नहीं आ पाएगी। ये रानो चिड़िया तो बहुत समझदार है और इसे घर बनाना भी अच्छे से आता है, तो क्यों ना मैं अपना घर इस चिड़िया से ही बनवा लूं, फिर मेरी सारी टेंशन खत्म हो जाएगी। ऐसे सोचते हुए कालू कौवा बड़े प्यार से रानो चिड़िया से बात करता है। चिड़िया बहन, मुझे तो घर बनाना आता ही नहीं है और वो एक गोरी है, अगर घर बना भी दे तो वो किसी काम का नहीं होता। तो प्लीज चिड़िया बहन, क्या तुम हमारा घर बना दोगी? देखो, मना मत करना। ठीक है कालू भैया, मैं आपका घर बना दूंगी, आप बस मजबूत सी लकड़ियाँ जमा कर लेना। चिड़िया बहन, मैंने लकड़ी इकट्ठी कर दी है और तुम कल से ही मेरा घर बनाने का काम शुरू कर देना। ठीक है कालू भैया, मैं कल आपका घर बना दूंगी। कालू तो बहुत खुश होता है और वहाँ से चला जाता है। रानो चिड़िया भी अपने काम को जल्दी जल्दी करने की सोचती है। कल से मुझे कालू कौवे का घर बनाना है, अपना सारा काम आज ही खत्म कर देती हूँ। ऐसा सोचकर रानो चिड़िया जल्दी जल्दी अपना काम करने लगती है। तभी जल्दी जल्दी करने के चक्कर में वो छत से नीचे गिर जाती है और उसे चोट लग जाती है। शाम को जब कालू कौवा लकड़ी लेकर आया है तो हरिया तोता उससे कहता है, ये कालू घर बनाकर क्या करेगा? हर साल तो ये दोनों बारिश में भीगते हैं और फिर मदद मांगते यहाँ वहाँ फिरते हैं। हरिया तोता, चिंता मत कर, इस बार तो ऐसा मजबूत घर बनेगा मेरा, जिसे देखकर तेरी आंखें बाहर निकल आएंगी। क्या सच कह रहे हो कालू? फिर तो मैं तेरा घर देखने जरूर आऊँगा। जा निकल यहाँ से, जब मेरा घर बन जाए तो जब देखने आना। फिर कालू अपनी पत्नी को सारी बात बताता है। गोरी, हमें घर बनाने की कोई चिंता नहीं है, क्योंकि कल से वो रानो चिड़िया हमारा घर बनाएगी। उसका बनाया हुआ घर तो सालों साल चलेगा। फिर अगले दिन कालू कौवा रानो चिड़िया को बुलाने उसके घर जाता है। वो अपना घर बनवाने की खुशी में इतना मग्न था कि वो रानो चिड़िया के पंखों से बनी पट्टी को भी नहीं देख पाता। रानो चिड़िया, जल्दी से मेरे साथ चलो और मेरा मजबूत सा घर बना दो, क्योंकि बारिश का मौसम अब ज्यादा दूर नहीं है। कालू भाई, मुझे माफ कर दो, मैं आपका घर नहीं बना सकती, क्योंकि मेरे पंखों में तो गहरी चोट लग गई है। तुम मेरा घर नहीं बनाओगी? मैंने तुझ पर विश्वास करके बहुत बड़ी गलती कर दी। फिर कालू कौवा गुस्से में वहाँ से अपने घर चला जाता है। कालू, कहाँ है वो चिड़िया जो घर बनाने वाली थी? क्या हुआ? वो आई नहीं आपके साथ? गोरी, उस रानो चिड़िया ने हमारे साथ धोखा किया है और अब घर बनाने से मना कर रही है। वो रानो चिड़िया तो बहुत चालाक निकली, वो हमारा घर कभी नहीं बनाएगी। चलो कालू, अब मैं ही घर बनाती हूँ। फिर गोरी जल्दी जल्दी अपना घर बनाने लगती है और बारिश आने से पहले उनका घर बन जाता है। गोरी, मुझे नहीं लगता कि इस घर में हम कुछ दिन भी आराम से रह पाएंगे। हरिया तोता भी वहाँ पर आ जाता है। अरे कालू, यह है तुम्हारा घर। इस घर को देखकर तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। सच में ऐसा घर तो मैंने कहीं नहीं देखा।
हरिया तोता हंसता हुआ वहाँ से चला जाता है। कालू ये सब देखकर गुस्सा हो जाता है। मैं उस रानो चिड़िया को छोड़ूंगा नहीं। आज का पूरा हिसाब किताब बराबर करूंगा। मैं भी देखता हूँ वो अपने घर में कैसे रहती है। फिर कुछ दिनों बाद तेज बारिश शुरू हो जाती है। रात का समय था। सभी पक्षी अपने अपने घरों में सुकून से सोए हुए थे। चलो गोरी, हम चिड़िया के घर को तोड़ाते हैं। बड़ा घमंड है ना उसे अपने घर पर। देखता हूँ वो कैसे इस बारिश में आराम से रहती है। फिर कालू और गौरी रानो चिड़िया के घोंसले पर जोर जोर से हथौड़ा मारते हैं, जिसके कारण उसका पूरा घर हिलना शुरू कर देता है। गोरी, तुम अपनी पूरी जान लगाकर हथौड़ा मारो जिससे घर की छत टूट जाए। रानो चिड़िया को लगता है कि कोई बड़ा तूफान आया है। तभी उसका पूरा घर जोरों से हिल रहा है। थोड़ी देर में रानो चिड़िया का घर टूटकर गिरने लगता है। कालू और गोरी वहाँ से भाग जाते हैं। बेचारी चिड़िया बड़ी मुश्किल से अपनी बेटी की जान बचाती है। मैंने कितना मजबूत घर बनाया था, फिर भी जरा से तूफान में टूट गया। अब मैं इस तेज बारिश में कहाँ जाऊंगी? ये कहकर रानो चिड़िया जोर जोर से रोने लगती है। तभी वहाँ पर एक सुंदर सा लिपस्टिक का घर बन जाता है, जिसे देखकर वो दोनों माँ बेटी चौंक जाती है। तभी वहाँ एक परी प्रकट होती है। प्यारी चिड़िया, यह घर मैंने अपने जादू से बनाया है और यह लिपस्टिक का घर है, कभी खराब नहीं होगा। आप कौन हो और मेरी मदद क्यों करना चाहती हो? दयालु चिड़िया, याद करो तुमने एक बार मेरी जान बचाई थी, परंतु उस समय मैं घायल थी, जिसकी वजह से मैं अपने परी रूप में ना आ सकी। परी की यह बात सुनकर रानो चिड़िया को सब याद आ जाता है कि उसने जाल में फंसी तितली को बचाया था। परी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। फिर परी वहाँ से गायब हो जाती है और रानो चिड़िया भी अपने लिपस्टिक के घर में चली जाती है। थोड़ी देर बाद कालू कौवा बारिश में वहाँ आता है और लिपस्टिक का घर देखकर दंग रह जाता है। वो घर जाकर अपनी पत्नी गोरी को बताता है। गोरी, तुम्हें पता है क्या, उस चिड़िया के पास जादुई लिपस्टिक का घर है। मैंने तो आज से पहले कभी लिपस्टिक का घर नहीं देखा। वो तो बारिश में बड़े आराम से रह रही है। गोरी, जल्दी से तुम मेरे साथ चलो और अपनी आँखों से खुद ही देख लो रानो चिड़िया का लिपस्टिक का घर। फिर वो दोनों पति पत्नी रानो चिड़िया के लिपस्टिक का घर को देखने चले जाते हैं। गौरी कौवी भी लिपस्टिक का घर देखकर हैरान हो जाती है। सुनो गोरी, कोई बात नहीं, अब मैं पूरे घर को अपने चोंच से खराब कर देता हूँ। फिर कालू कौवा लिपस्टिक के घर को चोंच मारने ही वाला था। तभी गौरी कौवी मिट्टी की मूर्ति बन जाती है और वहाँ पर जादुई परी आ जाती है। दुष्ट कालू कौवे, तुम चिड़िया के घर को तोड़ने चले थे, अब यही तुम्हारी सजा है। कृपया हमें माफ कर दें, दोबारा से हम ऐसा कभी नहीं करेंगे। कृपया मेरी पत्नी गोरी को ठीक कर दें। फिर परी को उस पर दया आ जाती है। वो गोरी कौवी को पहले जैसा बना देती है और वहाँ से गायब हो जाती है और रानो चिड़िया भी खुशी खुशी अपने लिपस्टिक के घर में रहने लगती है।